कक्षा 12 के बचे हुए प्रैक्टिकल 8 जुलाई तक संपन्न कराए जाएंगे। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड 12वीं के शेष रहे 60% स्टूडेंट के प्रैक्टिकल 8 जुलाई तक करा लिए जाएंगे। बोर्ड ने इस संबंध में सभी संस्था प्रधानों को निर्देश जारी कर दिए हैं। इसके लिए स्कूल स्तर पर 10-10 विद्यार्थियों का बैच बनाया जाएगा। जिन स्कूलों में अब तक प्रैक्टिकल नहीं हुए हैं, वहां विषयाध्यापक ही इसे संपन्न कराएंगे। परीक्षा होने के 24 घंटे में प्राप्तांक माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के पोर्टल पर अपलोड करने होंगे। यह कवायद इसलिए की जा रही है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार सभी बोर्ड को 31 जुलाई से पहले 12वीं का रिजल्ट घोषित करना है। वहीं राजस्थान में प्रैक्टिकल बचे हुए हैं। प्रैक्टिकल 30 नंबर के होंगे। माना जा रहा है कि 10वीं का रिजल्ट भी 17 जुलाई तक आ सकता है। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की 10वीं और 12वीं की परीक्षाओं को रद्द हुए गुरुवार को 1 माह पूरा हो गया है, लेकिन 21.60 लाख से अधिक विद्यार्थियों को अब तक रिजल्ट का इंतजार है। यदि प्रमुख शासक सचिव शिक्षा के आदेश को माने तो 10वीं का परिणाम 45 दिन के भीतर यानी कि 17 जुलाई को घोषित किया जा सकता है। हालांकि अब तक इसकी आधिकारिक घोषणा तो नहीं की गई है, लेकिन बोर्ड तैयारियों में जुटा हुआ है। 12वीं का रिजल्ट भी 31 जुलाई से पहले घोषित किया जा सकता है। शिक्षा से संबंधित और भी जानकारी के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें।